आम जनता की समस्याओं पे चुनाव लड़ा जाएगा। राजबॉक्सर तो कौन होता है जो चुनाव लड़ लेगा, लेकिन जो पीड़ाएं हैं वो यही है कि अगर ये तो बंद नहीं होगी तो उनकी पीड़ा देख के, उन परिवारों की जो स्थिति देखते हैं, जो 3 दिन पहले मैं देख के आया था कि कुंदन नाम का जो लड़का खत्म हुआ है, उसके 3 बच्चे, तो जो उसकी पत्नी की वेदनाएं देखी, जो इससे पहले जो हनुमान खत्म हुआ था उसकी माँ की वेदनाएं देखी, उसके बाद तो ये लगता है कि अगर इनकी कोई सुनने वाला नहीं है तो फिर अपनी सुनेंगे। मौजूदा सरकार है, कांग्रेस गहलोत सरकार है, बीजेपी भी बहुत बड़ी पार्टी है। अगर आप निर्दलीय भी चुनाव लड़ते हो तो लगता नहीं कि बड़ी टक्करों का सामना करना पड़ेगा आपको? सर वो समस्याएं तो आज नहीं तो और दिन बाद में तो और ज़्यादा बढ़ेगी। आज से पहले ये था कि 5 साल पहले शायद 3 ठिकाने काम करते थे, अब 8 हो गए। अब आने वाले समय में जो भी आए, लेकिन होगा ये कि 13 ठिकाने हो जाएंगे। तो हम जितने ज़्यादा लेट होंगे उतनी ज़्यादा हम अपनी बस्ती को या अपने लोगों को या इस समाज को गर्त में डालेंगे, अगर इन लोगों के भरोसे रहेंगे तो।